क्या आपको पता है कि आपके शहर में बेस्ट चिकन बिरयानी कहाँ मिलता है? आपको क्या? मुझे भी नहीं पता, इसलिए आज मैं अपने शहर का बेस्ट चिकन बिरयानी खोजने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैं आ गया बिष्टुपुर के अवर मार्केट के पीछे वाली है वाव बिरयानी में, जिसका शक्ल तो भाई बहुत वाव लग रहा था। इसके साथ ग्रेवी और रायता मिला था। ये रहा एक बड़ा सा आलू और एक लेग पीस। भाग यार, बिरयानी चम्मच से कौन खाता है? और इसका पहला बाइट लेते ही ओ भाई नेक्स्ट लेवल यार। अब मैं आ गया अपने सेकंड बिरयानी के आउटलेट पे, जो था साक्षी के शीतला मंदिर के पीछे वाले गली में। आलिशान बिरयानी। ये बिरयानी अपने को दिखने में मजा नहीं आ रहा था। इसका पीस बोल लो, इसका आलू, मतलब ओवरऑल शक्ल मेरे को पसंद नहीं आया। खैर टेस्ट करके देखते हैं कैसा टेस्ट है। नो डाउट इसका टेस्ट बहुत ज्यादा गजब है, पर पहले वाले को टक्कर नहीं दे पाया यार। तीसरा जगह बिरयानी